भैया जी, ये दारू और चखना बहुत भाग्य से मिला है। सोचे साथ मिलकर इसका मजा लेंगे। मुझे पता है तू कहाँ से लाया। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा। तू ला। अरे कहाँ ध्यान था मेरा यार। अरे पहले भी ऐसा ही किया करता था। चल चल तू मेरे पास आओ। नहीं जाऊंगा तो दौड़ा कर मारेगा आज। तुझे मैंने कहा था अगली बार ऐसा हुआ तो तेरी खैर नहीं। मेरे भाई तू कब सुधरेगा यार। तेरी वजह से मेरी शादी नहीं हो रही है। पूरे दिन बादाम और पानी पीते रहता हूँ। अरे मार डालेगा क्या। पिलाओ जल्दी, बहुत जोर से भूख लग तो हमें। और तुम फिर से क्या काला काला ला दिया रे। हाँ? एक तो भूख, ऊपर से नालायक भाई दे रहा दुख।